हटाने के लिए आए थे, तो इन्होंने सीधे तौर पर कहा कि वो नहीं हटेंगे और फोटो बना रहे हैं। हटाने के लिए आए थे, तो इन्होंने सीधे तौर पर कहा कि वो नहीं हटेंगे और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।